శ్రీ వెంకటేశంకరి శైలనాథం శ్రీదేవరాజం కటికాసింహం అథ క్రమప్రాప్తః సప్తమః అవతారః. అత్ర ముఖ్యః విషయః ధర్మభూతజ్ఞానం. ద్రవ్యం షడ్విధం కిమితి ప్రకృతిః కాలః నిత్యవిభూతిః ధర్మభూతజ్ఞానం జీవః ఈశ్వరః ఇతి. ప్రకృతినిరూపణమపి అవసితం, కాలనిరూపణమపి కృతం. ఏవం నిత్యవిభూతేః నిరూపణం విధాయ ఇదానీం ధర్మభూతజ్ఞానస్య నిరూపణం కరోతి. నిత్యవిభూతిః ధర్మభూతజ్ఞానం జీవః ఈశ్వరః ఇతి ఏతే చత్వారః అజడపదార్థాః. తత్ర ప్రకృతి తత్ర నిత్యవిభూతిః ధర్మభూతజ్ఞానం ఇత్యేతద్వయం ఇత్యేతద్వయం పరాగ్ద్రవ్యం ఏవంచ జీవః ఈశ్వరః ఇత్యేతద్వయం ప్రత్యక్ ప్రత్యక్ అజడం ద్రవ్యం ఇది వక్తుం శక్యం. ధర్మభూతజ్ఞానం ఇత్యుక్తం ఖలు, తద్ధర్మభూతజ్ఞానం కిం? అజడం. అతః అజడత్వాత్ తత్ర స్వయం ప్రకాశత్వం వర్తతే ఏవ. అజడాని చత్వార్యపి కానీ నిత్యవిభూతిః ధర్మభూతజ్ఞానం జీవః ఈశ్వరః ఇతి ఇమే చత్వారః అపి స్వయం ప్రకాశః. తత్ర జీవేశ్వరౌ స్వస్మై స్వప్రకాశౌ నిత్యవిభూతిః ధర్మభూతజ్ఞానం పరస్మై స్వప్రకాశౌ ఇతి అయమేవ భేదః అనయోర్మధ్యే. స్వప్రకాశత్వం చతుర్షోపి అస్తి. ఆదిమౌ ద్వౌ పరస్మై స్వప్రకాశౌ, అంతిమౌ ద్వౌ స్వస్మై స్వప్రకాశౌ ఇత్యేష ఏవ భేదః నయేతేషాం మధ్యే. అయితే తర్హి ఏతద్ ధర్మభూతజ్ఞానం కిం? తత్ జ్ఞానశబ్దః అస్తి. తత్ర ఏకం విశేషణం వర్తతే ధర్మభూతం ఇది. జ్ఞానం ఇది చేత్ కిం? సంవిత్. సంవిత్ నిజే జ్ఞానం పర్యాయ శబ్ద. పరంతు ఏతత్ ధర్మభూతం జ్ఞానం. తర్హి అపరమపి ఏకం జ్ఞానం వర్తతే తద్ జ్ఞానం ధర్మీభూతం జ్ఞానం. కః? జీవః. జీవః అపి జ్ఞానమేవ. జీవస్యాపి స్వరూపం జ్ఞానమేవ. జ్ఞానస్యాపి స్వరూపం జ్ఞానమేవ. పరంతు ఏతత్ జ్ఞానం ధర్మభూత జ్ఞానం, తత్ జ్ఞానం ధర్మీభూతం జ్ఞానం. నమకోర్తః జ్ఞానస్వరూపే జీవే జ్ఞానముత్పద్యతే. ఏతత్ శరీరమేవ జీవః న శరీరాత్ అన్యః అయం జీవః యః జ్ఞానస్వరూపః. జ్ఞానస్వరూపే ఏతస్మిన్ జీవే జ్ఞానం జాయతే. కిం జ్ఞానం? పుస్తకజ్ఞానం, ఘటజ్ఞానం, యతీంద్రమతదీపికాజ్ఞానం, ఎలా సప్తమ అవతార జ్ఞానం, ధర్మభూత జ్ఞాన విషయకం జ్ఞానం. తదపి జాయతే ఖలు? తదేవ జ్ఞానం ధర్మభూత జ్ఞానం. యజ్ఞానం జాయతే తత్ ధర్మభూతం. యజ్ఞానం స్వత ఏవ స్వరూపం తత్ ధర్మీభూతం జ్ఞానం. ధర్మీభూతే జ్ఞానే జీవే జ్ఞానం జాయతే. అథ వదతి సంవిత్ నామ జ్ఞానం ఇత్యాకారకం యద్వర్తతే తత్ స్వయం ప్రకాశం అచేతనం. అయితే పరంతు సవిషయం ఇత్యర్థ విషయేణ సహితం. యత్ ఏతత్ జ్ఞానం వర్తతే తత్ర విషయో భవతి. యత్ జీవః అస్తి తత్ర యత్ జ్ఞానం వర్తతే తద్ తదపి జ్ఞానం, పరంతు తత్ర విషయో నాస్తి. సహ విషయీ ధర్మీభూత జ్ఞానం నామ విషయీ, ధర్మభూత జ్ఞానం నామ విషయ. నామ తత్ర సవిషయ వర్తతే. విషయ విషయేణ సహ యత్ జ్ఞానం తదేవ సవిషయం జ్ఞానం. అత్ర జ్ఞానం జ్ఞానమితి ఏకం జ్ఞానం నభవతి. ఘటజ్ఞానం, పటజ్ఞానం, పుస్తకజ్ఞానం, చష్మాజ్ఞానం, దూరవాణీ జ్ఞానం ఇది భవతి. మనుష్యజ్ఞానం, బ్రాహ్మణజ్ఞానం ఇది భవతి.
अतः सविषयत्वम् अस्य लक्षणं तत् विषयी एतत् सविषयम् अतः धर्मभूतज्ञानं सविषयज्ञानं धर्मीभूतज्ञानं विषयिज्ञानम् इत्यर्थः अतः वदति स्वयं प्रकाशत्वम् अवश्य अस्ति परन्तु सविषयत्वम् अत्र अस्ति तत्र सविषयत्वं नास्ति विषयित्वं वर्तते कुत्र जीवे धर्मीभूतज्ञाने अतः वदति पश्यन्तु अत्र स्वयं प्रकाशत्वे सति अचेतनद्रव्यत्वे सति सविषयत्वं केवलं सविषयत्वमपि न केवलम् अचेतनद्रव्यत्वमेव न यद् केवलं स्वप्रकाशत्वमपि न केवलं स्वप्रकाशत्वं चतुर्षोऽपि अस्ति केवलम् अचेतनद्रव्यत्वमपि चतुर्षु अस्ति स्वयं प्रकाशत्वे सति अचेतनद्रव्यत्वे सति सविषयत्वं विषयसहितत्वं तदेव मुख्यम् एवं स्वयं प्रकाश अचेतनद्रव्यत्वे सति विषयित्वम् यद् स्वयं प्रकाश अचेतनद्रव्यत्वे सति विषयित्वं तस्य लक्षणं विषयविशिष्टम् एतत् धर्मभूतज्ञानं धर्मभूतज्ञानं यद्वर्तते तत्र विषयः भवति कः विषयः घटः विषयः पटः विषयः पत्रं विषयः चष्मा विषयः इति भवति तज्ज्ञानं यदस्ति तत्र विषयः न भवति तत्स्वरूपमेव ज्ञानं तत्र यद् अतः विभुत्वे सति प्रभावद्रव्यगुणात्मकत्वम् अपरमपि लक्षणमुक्तं धर्मभूतज्ञानं विभु एवं धर्मभूतज्ञानं प्रभावत् द्रव्यगुणात्मकम् एतत् द्रव्यमपि भवति गुणः अपि भवति कः ज्ञानम् एतत् स्पष्टं भवद्भिः मन्दं मन्दं विचिन्त्य ज्ञातव्यम् यतोहि ज्ञानविषयकं ज्ञानं खलु धर्मभूतज्ञानं यद्वर्तते तत् गुणः अपि भवति द्रव्यमपि भवति यस्य विकारः अस्ति तद्द्रव्यं यः गौणः भवति सः गुणी सः गुणः ज्ञानं गुणः कस्य जीवस्य आत्मनः गुणः खलु अतः गुणत्वमागतं ज्ञानं द्रव्यं कुतः विकारः वर्तते अस्मिन् विकारो अस्ति अतः एतद् द्रव्यं पुस्तके विकारो अस्ति वस्त्रे विकारो अस्ति शरीरे विकारो अस्ति है न एवं ज्ञाने अपि विकारो अस्ति सङ्कुचितं ज्ञानं विकसितं भवति खलु मम एतद्वर्गप्रवेशात् प्राक् ज्ञानं सङ्कुचितमासीत् वर्गं प्रविष्टवान् उत्तीर्य बहिरागतवान् इदानीं ज्ञानं विकसितं गुरुकुलात् बहिर्गच्छन् ओहो किञ्चित् आत्मविश्वासो भवति मया एतद् एतद् न ज्ञातमासीत् इदानीम् एतावदेतावत् ज्ञातम् इति ज्ञातञ्चेत् विश्वासो अस्ति चेत् केचन छात्राः एवं भवन्ति यथा आगताः तथैव गच्छन्ति बहिः कोऽपि विकारः यस्य आत्मविश्वासो वर्तते सः वस्तुतः ज्ञातवान् अधीतवान् अधीत्य बहिर्गच्छति ज्ञानविकासः भवत्येव और् कोऽपि वैसा हो भी नहीं सकता जैसा आया वैसा हो भी नहीं सकता कुछ तो विकास होना ही पड़ता है हो भी जाता है अपने आप हो जाता है ना ज्ञान ज्ञानम ह्यः यथा आसीत् तथैव अद्य अस्ति वा ना थोड़ा तो उसमें ऐड हो गया थोड़ा डिलीट भी हो गया भूल गए तो डिलीट हो गया है ना थोड़ा ऐड होता है या डिलीट होता है या ऐड ही होता रहता है या डिलीट ही होता रहता है ज्ञान में परिवर्तनशील है ज्ञान संकोच भी होता है विकास भी होता है वयः जीर्ण एकावन चिर हो गया तो ज्ञान में क्षीणता आ जाती है ना विस्मृति आ जाती है
मैं बहुत कभी भी कहीं से पढ़ा था, अभी थोड़ा थोड़ा याद है ऐसा बोलते। हाँ सच सच ऐसा पढ़ा था परंतु याद नहीं था, अभी याद आ गया ऐसा बोलते। परंतु तत्र विकार आ जाए यत्र विकार आ तो द्रव्यम, अतः ज्ञानम द्रव्यम अपि गुणः अपि कथम प्रभावत। प्रभा उसका दृष्टांत दिए, प्रभा क्या है, सूर्य से प्रभा प्रकाश इत्यर्थः, लाइट अस्ति खलु तस्य प्रभा, दीपस्य प्रभा, दीप है ना, दीप तेजो द्रव्य, दीप तेजो द्रव्य, दीप का जो प्रभा है वो सब जगह में प्रसारित हो जाता है ना, प्रसारित होता है या नहीं होता है। प्रभा क्या है, तेजो द्रव्य है, प्रभा दीप का गुण है, दीप को छोड़ के रहता है वो, केवल प्रभा को अलग करो दीप को अलग करो नहीं होगा। दीप प्रभा प्रकाश दीपस्य गुण एवं प्रभा तेजो द्रव्य है ना, दीप यथा तेजो द्रव्य तथा प्रभा भी तेजो द्रव्य, प्रभा एव दीप न, दीप अलग है प्रभा अलग है ना, दीप अन्य प्रभा अन्य, प्रभा या वर्तते सह दीपस्य गुणः दीपात् बहिर्निस्सरति विकासं प्राप्नोति, मध्ये अवरोधः आगच्छति चेत् संकोचः भवति, संकोच विकास साधित्वात् प्रभा द्रव्यमपि एवं प्रभा दीपस्य गुणः, अतः गुणः अपि यथा प्रभायां गुणत्वं द्रव्यत्वं उभयमपि वर्तते तथा तद्वत् ज्ञानमपि द्रव्यम गुणः च, क्योंकि ज्ञान है ना आत्मा का गुण है और ज्ञान संकोच विकास चाली है, इसलिए ज्ञान द्रव्यम अपि गुणः अपि, समझ में आया। अथावदी द्रव्य गुणात्मकत्वं कथम प्रभावत और विभुत्वं ज्ञानम विभु सर्वत्र व्याप्तम, इसलिए ही हमको पैर में कहीं भी थोड़ा कुछ हुआ तो भी यहाँ समझ में आ जाता है, नहीं तो ज्ञान विभु नहीं है तो व्याप्त नहीं है तो कैसे होगा मालूम। और आप में कुछ चल रहा है तो मैं यहां से अनुमान करके आपका ज्ञान समझ लेता, आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है आप केवल नाटक कर रहे हो वैसा भी मैं बोलता हूँ तरह तो आप जागृत हो जाते थोड़े मिनट के लिए, बाद में तो कुछ होगा। अतः ज्ञानम इत्याकारकम विभु, अतः धर्मभूत ज्ञानम यदस्ति तस्य लक्षणम अपरम वदति विभुत्वे सति द्रव्य गुणात्मकत्वं कथम प्रभावत, प्रभा विभु नास्ति, प्रभावा दीपहावा विभु नास्ति, परंतु ज्ञानम विभु, केवलम द्रव्य गुणात्मकत्वं उच्यते चेत् तद् द्रव्य गुणात्मकत्वं प्रभायामपि अस्ति, अतः विभुत्वे सति इति उक्तम्, केवलं विभुत्वम् उच्यते चेत् आकाशे अपि अस्ति, काले अपि वर्तते, जीवे अपि वर्तते, अतः विभुत्वे सति द्रव्यगुणात्मकत्वम् इति पूर्वं पूर्णं प्रोक्तम्। अर्थप्रकाशः बुद्धिः, बुद्धिः नाम किं, ज्ञानं नाम किं, यस्मात् अर्थः प्रकाशते तत् सा बुद्धिः, जिससे पदार्थ का प्रकाश होता है ना, पुस्तक से प्रकाश होती अस्मिन् किम् उक्तम् इति प्रकाश होती भाषां जानाति चेत्, यस्मात् अर्थस्य प्रकाशः भवति पदार्थस्य प्रकाशः भवति सा बुद्धिः। बुद्धि है तो आप कौन हो मैं समझ सकता हूँ, बुद्धि नहीं है तो मैं आप कौन हो समझ नहीं पाऊंगा कितने भी आपके साथ रहूं। बुद्धि है तो दो एक दिन बस आप कौन छे केवी रीते चाले छे कितना पानी में है आना आम कितलू थी जाए अब समझ में आ भी जाए। बुद्धि ना सी तरीके ज्ञात सबको उल्लू बनाएगा वो क्योंकि तो उसमें है बुद्धि। अर्थ प्रकाश बुद्धि, अर्थ प्रकाश एव धर्मभूत ज्ञान से लक्षण, अर्थ प्रकाशवत्वम धर्मभूत ज्ञान से स्वरूपम इति
தல்லக்ஷணம். கஸ்ய லக்ஷணம்? தர்மபூத ஞானஸ்ய லக்ஷணம். தத் தர்மபூத ஞானம் ஈஸ்வரஸ்ய நித்யானாஞ்ச சர்வதா நித்யமேவ. ஏ பரம் நித்யா தத்ர பகவல்லோகே வர்த்தந்தே நித்யமுக்தா ஏவஞ்ச ஈஸ்வர தஸ்ய கிருதே அபி ஏதத் ஞானம் நித்யம். அஸ்மத் கிருதே தோ நித்யம் நாஸ்தி. யதா வயம் பகவத் கிருபையா ஜனிம் பிராப்னுமஹ ததானீம் ஞானம் உற்பத்யதே விகாசம் பிராப்னோதி. கிஞ்சித் சமயானந்தரம் வயம் கிருஷாஹ பவாமஹ அஸ்மாக்கம் இந்திரியாதிக்கம் சர்வமபி க்ஷீணானி பவந்தி. யதா க்ஷீணம் பவதி அனந்தரம் புத்திரபி க்ஷீணா பவதி சங்கோச்சஹ விகாசஹ சர்வம் பவதி. ரோஜ் மே பி ஐசா ஹோ ஜாதா ஹை, உட்தே ஹி பிரகாஷ் ஹோதா ஹை, தோடி தேர் கே பாத் ஹி ஹமாரா புத்தி மந்த் ஹோ ஜாதா ஹை, க்யோன்கி சோனே ஜாதே ஹை ஃபிர் யோகாசன் கர்தே ஹை தோ உட்தே ஹை தோ தரத் ஐசா ஹோதா ஹை, க்யோ கர்தே ஹை மான் யோகாசன் ஃபிர் ஜாகே சோனே கே லியே கர்தே ஹை, ஃபிர் தாமசி அவஸ்தா ஆ ஜாதா ஹை. கிச்சனே மே குர்வதி கலு ஜாகே ஃபிர் சோ ஜாதே ஹை. அதஹா அஸ்மாகம் தூ புத்தி சங்கோச்ச விகாசசாலி. பகவதா புத்தி நித்யம், நித்யானாம் புத்தி நித்யா, அஸ்மாகம் தூ புத்தி உற்பத்தியதே நஷ்யத்யா. அநித்யம் அஸ்மாகம் புத்தி. ஹம்கோ ஆஜ் இஸ்கா விஷய கா ஞான உத்பன்ன ஹுவா, தோடி தேர் கே பாத் உஸ்கே விஷய பே சோச்சேங்கே நீ தோ பூல் ஜாயேங்கே. யதா இதானீம் தர்மபூத ஞான விஷய படிதம் அனுவர்த்தனம் ஆவர்த்தனம் கிமபி ந பவதி சேத் புனஹ ஸ்வஹ ஏவ விஸ்மிருதா பவதி அனப்யாசே விஷம் வித்யா. விஷம் இத்யஸ்ய கோர்த்தா விஸ்மிருத பிராயா பவதி இத்யர்த்தா. அதஹ ஏவ விஷம் வித்யா. தத் தர்மபூத ஞானம் ஈஸ்வரஸ்ய நித்யானாஞ்ச சர்வதா நித்யமேவ விபுச பத்தானாம் து திரோஹிதம். வயம் பத்தாஹ அது அஸ்மாகந்த புத்தி திரோஹிதா பவதி. அஸ்தி ஞானம் நாஸ்தி இது ந அஸ்தி சா புத்தி திரோஹிதா. அஸ்மாகம் பிராரப்த கர்ம அஸ்தி கலு பிராரப்த கர்ம ஆதாரேண திரோஹிதம். யதா அஸ்மாகம் பிராரப்த கர்ம பூர்ணம் பவதி ததானீம் பிரகாசிதம் பவதி. ஜப் தக் வேதாந்த் மே அந்தர் நஹீ ஆயேங்கே தப் தக் தர்மபூத ஞான கா விகாஸ் நஹீ ஹோகா. வேதாந்த் படன சாலு கர் தேத்தே ஹேன் அந்தர் பஹுஞ்ச் ஜாதே ஹேன் சமஜ்னே லக்தே ஹேன் தோ அஸ்மாகம் ஜன்ம சார்த்தக்யம் கிம் அஸ்மாகம் பிராரப்த கர்மணாம் சம்பந்தஹ கீதர்ஷா இதி ஞானம் பவதி. க்யோ சப்கா புத்தி சமான் நஹீ ஹே, க்யோ சப் சஃபேத் நஹீ ஹே, க்யோ சப்கா சபி புத்திமான் மேதாவி நஹீ ஹே, க்யோ சப்கே பாஸ் பைசா நஹீ ஹோதி ஹே, க்யோ சப்கோ அச்சா குல் ஹி நஹீ மில்தா ஹே, சோச்சதா ஹோகா நா யே விஷமதா க்யோ ஜீவன் மே. ஹம் க்யோ மனுஷ்ய ஜைசே ஹுவே, ஹமாரே சாத் காய் ஜைசே ஆயே, குத்தே ஜைசே தோ யே ஆகே, ஏக் குத்தே தோ பூரா யஹாம் ஹி கும்தா ஹே ஹை நா. கஷ்சன தோ மஷக ரூபவத் பவதி. யே க்யோ मुझे क्यों कुछ भी समझ में नहीं आता, मुझे क्यों कभी कहीं आलसी आता है, मुझे क्यों पढ़ने में सीखने में इच्छा ही नहीं होती है, ये तो पूरा स्पास को है. तो ये क्यों होता है मैंने अस्माकं प्रारब्ध कर्म अनुसार अस्मत् कृते भवति. அஸ்மாகம் ஞானம், ஞானம் நாஸ்தி இது நா அஸ்தி நா ஞானம், பரந்து தத் ஞானம் அஸ்மாகம் பிராரப்த கர்ம வசாத் திரோஹிதம். பிரகாஷ் ஹோனே ஹி நஹீ தேதா, பிரகாஷ் ஹோனே ஹி நஹீ தேதா ஹை, சாம்னே அச்சா விஷய ஆ ரஹா ஹை தோ சமஜ்னே நஹீ தேதா. கித்னா புஸ்தக் பண்டார் ஹை, கோயி ஜாகே சோ கோல்தா ஹை, வஹாம் ஜாகே பைட் கே கப்பா மார் கே இதர் உதர் ஜகடா கர் கே ஹோ கர் கே ஸ்டடி அவர்ஸ் மே சல்தா ஹை வோ சப். கர்ம ஹமக்கோ ஜானே நஹீ தேதா,
यदा भगवत कृपया तद प्रारब्धं कर्म अवसितं जटिति ज्ञान से प्रकाश आरब्ध हो भवति। एक ऐसा एक संयोग मिलना चाहिए, ऐसा बोलते हैं ना कथावार्ता, एक ऐसा संयोग मिल जाएगा तो सब समझ नहीं आता है, समझ में ही आता है, समझ में आने लगता है, स्वयं द्वार खुल जाता है, खुलते खुलते समझते समझते आगे विकास हो जाता है। परंतु हमको वो स्थान ढूंढते जाना, पहुंच जाना, खुल जाना, खुलते खुलते आगे निकलना, यही प्रभाकी। अतः सर्वस्य ज्ञानम, ज्ञानमेव स्वरूपम, परंतु ज्ञानम तिरोहितम प्रारब्ध कर्म वशात्। तिरोहितम तद् ज्ञानम यदा तिरोधानम अपगच्छते तदानीं प्रकाशः। दरवाजा खुल गया, लाइट का स्विच दबा दिया तो प्रकाश ही प्रकाश। पश्यतु तत्र तिरोहितम अनंतरम आविर्भूतम। धर्मभूत ज्ञानम अस्ति खलु अस्माकं ज्ञानम, तत् तिरोहितम मुक्तानां कृते पूर्वं तिरोहितम अनन्तरम् आविर्भूतम्। बद्धानां सर्वदा तिरोहितम, मुक्तानां कृते पूर्वं तिरोहितम, यदा मुक्ताः भवन्ति तदानीम् आविर्भूतम्, है ना। नित्यानां सर्वदा आविर्भूतमेव, तिरोधानमेव नास्ति। नित्यमुक्त जो है उसको तिरोधानी नहीं हुआ है। हमारे में भी हम देखते हैं ना, कुछ लोग को तिरोधान हट जाता है तो जल्दी वो आगे बढ़ जाते। ननु ज्ञानस्य नित्यत्वे ज्ञानम उत्पन्नम ज्ञानम नष्टम इति व्यवहार कथम। ज्ञान नित्य है तो ज्ञान उत्पन्नम नष्टम इति यथा व्यवहार वदति खलु तत् कथम। धृते है उच्यते ज्ञानस्य संकोच विकासामवस्थाय। ज्ञानस्य संकोच विकासमेव स्वीकृत्य वयम उत्पन्नम नष्टम इति वदामः। ये तो ज्ञानी है, क्यों? तीन शास्त्र पढ़ लिया, एक एक मुख्य शास्त्र में, एक सब्सिडरी में, इसके अलावा भी उन्होंने विशेष ज्ञान भी प्राप्त कर लिया। कैसे? चला का माध्यम से गए तो उसमें परिणति आ गए। कुछ बोलते हैं ना आगे बढ़ जाते हैं। पता नहीं किम भवती बढ़ जाते, ज्ञान से विकास आ जाता, ज्ञानस्य विकासमेव आधारीकृत्य वयं ज्ञानम उत्पन्नम इति वदामः। और ज्ञानस्य संकोचः अभवत् चेत् ज्ञानम नष्टम इति वदामः। ये गए पूरा चार पांच साल वहां थे, कुछ नहीं किए, पूरा नष्ट होके वापस आए। क्या हुआ? सब साल लगभग तीन साल फेल हो गए, सर तीन साल पूरा कंटिन्यूस फेल हो गए। कितना सेमिस्टर पास? अभी छह सेमेस्टर बाकी है, तीन साल पूरा हो गया, छह सेमेस्टर बाकी है, तो आगे कहाँ करेगा? ज्ञानम संकुचित, संकुचित ज्ञानम यद्वर्तते तदाधारी करते ज्ञानम नष्टम इति वदामः। सः नष्टः तदी सः कथं नष्टः? स तो अस्ति जीवति तदी यम ज्ञानम नष्टम इत्यर्थे वदामः। ज्ञानम कथं नष्टम? ज्ञानम तो नष्टम नास्ति, ज्ञानम संकुचितम जातम्। विकासस्य कृते तेन अवसरः न दत्तः, अतः विकास होना जाता है ना। बैठे बैठे करेंगे तो क्या होगा? नहीं होगा। सीखेंगे तो ही ना होगा, नहीं तो सर्दी आ जाए, बहुत आ जाए, बहुत आ जाए तो बहुत तिरोधान हो जाए। अतः व्यति धृते है पादात यथा उदकम क्षरति तथा। पानी रखने के लिए रखा हुआ पानी, उसके कुछ रंध्र हो जाएगा तो पानी तो निकल जाएगा, क्षरति खलु तथा ज्ञानम अपि क्षरति, संकुचितं भवति इत्यर्थः। ज्ञानं क्षरति इति चेत् बहुत लोगों को ज्ञान संकुचित होता है, बुद्धि विकास ही नहीं होता, मैंने उसका सोच ही इतना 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 ही होता, विकास ही नहीं होता ना। थिंकिंग है ना, थिंकिंग का विजन खुलता नहीं, विजन खुल गया तो चिंता ही नहीं, ज्ञान विकसित ना, उसका आवार हट जाता है। जैसे ज्ञानम सब कुछ, उसको चिंता बहुत होती है, और चिंता इतने छोटा छोटा विषय में भी इतना विचार करके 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 उसमें ही रह जाता है, आगे बढ़ेगा ही।
नया नया विषय उसके सामने आएगा ही नहीं, क्योंकि पीछे का विषय ही ऐसा ही वहां ही रुक गया है। इसका ब्रेक लग गया तो आगे वो नहीं जाएगा गाड़ी, ब्रेक हटाना पड़ेगा। तथा ज्ञानमपि इंद्रिय द्वारा निसृत्य, ज्ञानमपि इंद्रिय द्वारा निसृत्य अर्थेन संबंध प्राप्नोति, यथा धृतेः पादात् उदकं क्षरति तथा इंद्रिय द्वारा ज्ञानं क्षरति अर्थेन संबंधं प्राप्नोति। ज्ञानं विभो इदं ज्ञानं मदीयं ज्ञानं अत्र आगत्य स प्राप्य एतद् विषयकं ज्ञानं प्राप्नोति, इदं ज्ञानं तत्र गत्वा तत्र व्याप्य तद् विषयकं ज्ञानं प्राप्नोति, इदं ज्ञानं तत्र फैरस्ति तत्र गत्वा तत्र पूर्णरूपेण व्याप्य तद् विषयकं ज्ञानं प्राप्नोति। ज्ञान अपने जगह में वयं स्वयं नहीं रहता है, ज्ञान हर एक विषय के पास जाके उसको प्रकाश करेगा, है ना? क्या है वल्लभ भाई पटेल का एक बहुत बड़ा है ना उसके, क्या यूनिटी स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के पास गए तो इतना बड़ा मूर्ति है, उसके पास हमारा ज्ञान पहुंच जाता है, इतना बड़ा प्राप्त करके ओहो इतना पूर्ण ज्ञान, उसमें इतना है, इसमें लिफ्ट है, उसके अंदर जा सकते हैं, छाती तक जा सकते हैं, सिर तक भी जा सकते हैं, सिर तक हमको नहीं पहुंचने देते हैं, वो लोग जाते हैं हमको छाती तक छोड़ते हैं, वहाँ जाके हम वहाँ से देखते हैं, वहाँ लाइटिंग होगा, ये होगा, उसका चरित्र होगा, उन्होंने क्या साधना किया वो हमको बताते हैं, कितना ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं केवल उसका दर्शन, हमारा ज्ञान वहाँ सब जगह में प्रसरित हो जाता है, उतना ज्ञान लेते उसके साथ फ्लावर गार्डन भी पहुंच जाता है बुद्धि, वहां भी जाके उसका ज्ञान भी ले जाता है, और वहां पर बोट राइडिंग पर ले जाता है, वहां पर वो जो बांध काम किया ना डैम उसका पुल का, और उसका कितना हाइट किया, उसके हाइट के आधार से कितना पानी हमको प्राप्त हुआ, ये क्या हुआ, इसका क्या साधना, ये सब प्राप्त कर लेते, इसमें कौन कौन विरोधी थे, किसको किसको कैसे उन्होंने ये किया, एकीकरण किया, उसमें कितने लोगों को पानी का प्राप्ति हुई, गुजरात के लिए कितना हुआ, राजा मध्य प्रदेश के लिए कितना हुआ, इसको कितना हुआ, ये सब हम समझ लेते हैं। अस्माकं ज्ञानं तावत् दूरं प्राप्य तद् विषयं सर्वमपि गृह्णाति, साहित्य के रूप में तो साहित्य के रूप में रहता है, भौतिक रूप में प्रैक्टिकल तो प्रैक्टिकल ले जाता है, इसके बारे में वही तो मेरे कोर्ट में हूँ समझो, तो इसके बारे में यहाँ कोई लिखित करके बोल के बोलते हैं तो मैं एक रूप ले लेता हूँ, डायरेक्ट यहाँ आता है वो तो पूर्ण रूप में मेरा अंक चला लेता हूँ, हाँ आज आदमी छे आज है नमूनो है वो समझ ले। अतः इंद्रियम प्राप्य प्रकाशित कथम अत तयती ज्ञानम इंद्रिय द्वारा प्रसरति प्रसृत्य विषयं प्राप्य अर्थं प्रकाशयति, अरे इंद्रिय ऐसे ही करता अटैक करता है, इंद्रिय का इतना स्वभाव उसमें तो आंख तो जोरदार है, कुछ भी आगे कलर आने जाने नहीं देता है, युवा बालक हो छोटे छोटे है ना होते ही देखता रहता है, और आप लोग तो युवक है रास्ते में जाते हैं तो इधर उधर इधर ऐसे ही देखते हैं कुछ अच्छा कलर क्या दिखेगा, ऐसा दिखते स्वरूप का दर्शन करने के लिए इसका दर्शन करने के लिए, ऐसा बोले मैंने जिसका जो जिज्ञासा उसके आधार से उसका उसका अवस्था है सबके आधार से दर्शन चलता है ना, तो चलता है ना, और आंख अपना कलर गेट पकड़ने के लिए ज्यादा रहता है, श्रोत्रेन्द्रियं शब्दं शृणोति यत्र क्वापि यः कोऽपि शब्दो भवतु झटिति प्राप्नोति कुतः छोड़ेगा ही नहीं, ज्ञानेन्द्रियं गन्धं गृह्णाति कहीं भी रास्ता में कहा यहाँ सुगंध यहाँ तो अच्छा मिलेगा, अच्छा बना हाँ
किमपि। अतः इन्द्रियम् इन्द्रियद्वारा ज्ञानं प्रसृत्य विषयं प्राप्य एतस्मै तद्विषयकज्ञानं तद्विषयं प्रकाशयति, तदेव ज्ञानम्। अतः ज्ञानं विभो इति किमर्थम् उक्तमिति चेत् तदर्थं समीपे आया अहिकुण्डलवत् सङ्कोचविकासो। अहिः नाम सर्पः, अहेः कुण्डलं भवति खलु, कुण्डलीकृत्यापि उपविशति विस्तृत्यापि उपविशति, एवं ज्ञानमपि एवं सङ्कुचितमपि भवति विकसितमपि भवति। विकास होने देंगे तो विकसित होगा, संकोच होने देंगे तो संकुचित होगा, क्लास का बंक मारेंगे तो संकुचित होगा। क्लास में अटेंड ज्यादा से ज्यादा करते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, पुस्तक देखते रहते हैं, आने देते हैं तो विकसित होगा, बैठ के भी आने ही नहीं देंगे तो क्या। हाँ समझ में, जो आने नहीं देना है उसको तामस आ जाता है, नींद आ जाता है, सोने लगता है, क्योंकि उसको तो आने नहीं देना है, उसको वो ज्ञान नहीं चाहिए, उसको सर्दी हो जाता है, जिसको आने नहीं देता उसको हो जाता है। मुझे भी भाई ये भी है, मुझे आने नहीं देना तो मुझे सर्दी आ जाएगा। कोई बहाना आ जाता है, इसको आने नहीं देना है, इसको बहाना आ जाता है, वो लोग नहीं है हमको क्यों पढ़ाते हैं, क्योंकि उसको आने नहीं देना वही आने नहीं देना है। ज्ञानं विकासयितुं यः नेच्छति सः एतादृशं किमपि व्यवधानादिकम् उत्पादयति। प्रतिबन्धादिकम् अन्यथा तु न करोति, सत्यमिति वदति, घण्टानादा कुत्र गच्छति यथा क्रमप्राप्तम्।